Hello everyone, how are you? I hope you all are fine. Today we are going to discuss our next topic, that is reflection through lenses. Today we are going to talk about the reflection through lenses. We will talk about the lenses. Okay, so your topic is lenses. Lenses. Okay, in your syllabus of grade 10th, we are having two types of lenses. We have to study two types of lenses, that is concave and convex. Okay, in this two type of lenses, we are having another type. So inside these type of lenses, we are having types like biconvex lens. If you talk about the convex lens, we have biconvex lens, concavo convex, convexo concave. ठीक है, ऐसी प्रकार के हमारे और भी lenses इन lenses के अंदर होते हैं. So mainly what we have to study, that is your concave, convex, convex and your concave. Okay, ये हमारे क्या हैं, दो types के lenses हैं. So first of all, we will write the definition of these lenses. See, what is the definition? Definition of your concave, convex. First of all, we will write about convex. Convex. So convex lens, it is thicker at the center and thicker at the center and thinner at the edges. It is a converging, what type of lens it is? It is a converging lens. Okay, so the ray diagram for the diagram of the convex lens is like this. ये आपका क्या है, कॉन्वेक्स लेंस है. ओके, दिस इज योर कॉन्वेक्स लेंस. ओके, सो व्हाट इज अ कॉन्वेक्स लेंस, इज इट इज थिकर एट द सेंटर. सेंटर पे क्या होता है, वो थिक होता है, एंड थिनर एट द एजेस, एंड इट इज अ कन्वर्जिंग लेंस. इसकी प्रॉपर्टी क्या है, लाइट को कन्वर्ज करना, मीन्स टू मेक द लाइट फोकस एट अ सिंगल पॉइंट. ये क्या है, इसकी प्रॉपर्टी है. नाउ वी विल राइट द नेक्स्ट वन, दैट इज योर concave. You can write the concave. It is just opposite of this convex lens. Okay, and you see, write down, it is thinner at the center and thicker at edges, thicker at edges. It is a also it is a diverging lens. ये कैसा lens है, diverging lens है. और diagram कैसा है इसका, it has a diagram like this. I am making the diagram here. डायग्राम कैसा है, ऐसा ये आपका डायग्राम है. ठीक है, ये हो गया आपका कॉनकेव, और कॉन्वेक्स का यहाँ बना देता है एक बार फिर से. ये हो गया आपका ये है आपका कॉन्वेक्स. ठीक है, सो व्हाट इज़ योर कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स लेंस. वी आर हैविंग टू टाइप्स ऑफ लेंसेज, दैट इज़ योर कॉन्वेक्स एंड कॉनकेव. कॉनकेव इज़ अ लेंस विच इज़ थिकर एट द विच इज़ थिकर एट your where it is thicker at the middle and thinner at the edges. It is a converging lens, and your concave lens is thinner at the center and thicker at the edges. Also it is the diverging lens. Ek aise type ka lens hai, diverging lens hai. Now after this we are going to study the terms related to this lenses. The way we have studied the terms related to mirror, similarly we are going to study the terms related to lenses. Okay, so write down the heading. We'll write the next heading, that is your
terms related to lenses. Okay, first one is your aperture. पहला क्या है आपका एपर्चर. व्हाट इज एपर्चर? एपर्चर क्या होता है? यू शुड नो अबाउट दिस. ओके, व्हाट इज एपर्चर? द एपर्चर वी हैव स्टडीड इन योर मिरर ऑल्सो. हमने मिरर में भी पढ़ा था एपर्चर क्या होता है. ठीक है, सिमिलरली वी आर गोइंग टू स्टडी द एपर्चर हेयर ऑल्सो. ओके, सो इन मिरर वी स्टडीड दैट द रिफ्लेक्टिंग सर्फेस ऑफ द मिरर इज नोन एज एपर्चर. ठीक है, जहाँ जहाँ तक आपकी लाइट जा सक पड़ती है मिरर पे, वो उसका क्या है? अपर्चर है. ठीक है, तो सिमिलरली हेयर ऑल्सो इन योर लेंसेज द इफेक्टिव डायामीटर. ठीक है, द इफेक्टिव डायामीटर और वी कैन राइट डाउन द इफेक्टिव डायामीटर और योर द सरफेस, द इफेक्टिव सरफेस थ्रू विच द रिफ्रैक्शन टेक्स प्लेस, दैट इज नोन एज लेंस. ओके, सो यहाँ पर हम लिख लेते हैं द इफेक्टिव डायामीटर मीटर ऑफ लेंस थ्रू विच रिफ्रैक्शन टेक्स प्लेस, जहाँ से हमारा रिफ्लेक्शन क्या होता है, होता है लेंस में, जहाँ जितनी सरफेस से जिस इफेक्टिव डायामीटर से हमारा रिफ्रैक्शन होता है, वो क्या है? हमारा अपर्चर है. जैसे आपका ये लेंस है, दिस इज योर लेंस, लेट अस टेक अ कॉन, ये आपका लेंस है. ठीक है, तो ये सारा डायामीटर, ये यहाँ से लेके ये पूरा का पूरा ये जो डायामीटर है, ठीक है, ये डायामीटर क्या है? हमारा अपर्चर है इसका. ठीक है, नाउ सेकेंड वन, व्हाट इज द सेकेंड वन? नाउ After this, we can write the center of curvature. Center of curvature. Okay, now what is center of curvature? This we have studied in your mirror also. So, center of curvature, what is center of curvature? It is the center of the sphere of which mirror is the part. अब वहाँ पर मिरर पार्ट था, यहाँ पर क्या है आपका? लेंसेज है. ठीक है, एंड वी नो दैट लेंसेज आर मेड अप ऑफ कॉम्बिनेशन ऑफ टू ग्लासेज. जब दो ट्रांसपेरेंट ग्लास को हम कंबाइन करते हैं तो हमारा लेंस बनता है. ठीक है, इट कैन बी कर्व ग्लासेज ऑल्सो, बोथ द कर्व ग्लासेज. इट कैन बी वन प्लेन साइड, वन कर्व. सो डिपेंड अपॉन द टाइप ऑफ लेंस वी आर फॉर्मिंग. ओके, सो सेंटर ऑफ कर्वेचर, द डेफिनेशन फॉर दिस विल बी, इट इज़ द सेंटर ऑफ द स्फेयर ऑफ, इट इज़ द सेंटर ऑफ द स्फेयर ऑफ विच लेंस इज द पार्ट, जिसका हमारा लेंस पार्ट है. जैसे हमारा, I am going to explain you. Suppose we have taken this spherical glass, one spherical glass, and this another spherical glass. Okay. So these both the spherical glasses are having the center. Suppose this is C1 and this is C2. Center number 1 and center number 2. So similarly here, you will, because this lens is formed by the combination of this sphere and this sphere. So this center is of the sphere. And this is also the center of the sphere. So definition of center of curvature is, it is the center. It is the center of the sphere of which this lens is the part. ठीक है, जिस lens का part है उसका center क्या है? हमारा center of curvature. So we can write here, because we are having two center of curvature here, you can write in this, it is the center of sphere of which lens is the part. Okay, it is the center of this of the sphere, you can write here the of the sphere of which lens is the part. We have two center of curvature C1 and C2. ठीक है, दो सेंटर ऑफ कर्वेचर होंगे. मैंने आपको बता दिया कैसे होंगे, दो स्फेयर से मिलके बन रहे हैं, तो दोनों
स्फीयर के सेंटर होंगे, सो वी विल हैव टू सेंटर ऑफ कर्वेचर, दैट इज C1 एंड C2। देन थर्ड वन, हमारा थर्ड क्या है, थर्ड इज आवर रेडियस ऑफ कर्वेचर, और यू कैन राइट नॉट रेडियस, रेडियाई, RA. नाउ व्हाई आई एम राइटिंग रेडियाई ऑफ कर्वेचर, सी बिकॉज हमारे सेंटर दो हैं तो दो रेडियस होंगे, तो दो रेडियस होंगे तो हम एक को तो हम रेडियस बोलते हैं, जब दो होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, रेडियाई बोलते हैं, ठीक है। सो हियर वी कैन राइट द डेफिनेशन, रेडियाई ऑफ कर्वेचर, द रेडियस ऑफ स्फीयर of the sphere of which lens is the part, ठीक है, जिसका लेंस पार्ट है वो क्या हो गए, हमारे रेडियाई हो गए, दैट इज हमें से वी कैन से दैट, जैसे आपका स्फीयर है, आई एम जस्ट ड्राइंग द डायग्राम शोइंग टू टेल यू, दिस इज़ द लेंस, ये हमारा लेंस फॉर्म हुआ इन दोनों के कॉम्बिनेशन से, दिस इज़ द सेंटर्स C1 एंड C2, सो दिस इज़ द R1 रेडियस एंड दिस इज़ द R2 रेडियस, अगर इसको कंबाइन ऐसे करके लें तो ये यहाँ तक आपका R1 हो गया और यहाँ से यहाँ तक आपका क्या हो गया, R2 हो गया, तो क्या है, दो रेडियस ऑफ कर्वेचर में मिलेंगे, तो यहाँ पर क्या है, तभी हमने रेडियाई ऑफ कर्वेचर लिखा है। अब आ गया आपका नेक्स्ट इज योर फोर्थ वन, दैट इज प्रिंसिपल, इसको अंडरलाइन कर लीजिए, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, कौन सी एक्सिस है, प्रिंसिपल एक्सिस है। नाउ व्हाट इज़ द प्रिंसिपल एक्सिस, इट इज़ जैसे हमने मिरर में पढ़ा था वैसे ही यहाँ पर भी है आपका, इट इज़ एन इमेजिनरी स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ द लेंस, लेंस के सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होने वाली एक इमेजिनरी लाइन को क्या बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, तो वी कैन राइट द डेफिनेशन, इट इज एन इमेजिनरी स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू द सेंटर ऑफ कर्वेचर, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होने वाली इमेजिनरी लाइन को हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, वो क्या है, हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है। नेक्स्ट व्हाट वी कैन राइट नेक्स्ट इज योर फिफ्थ वन, दैट इज योर ऑप्टिकल सेंटर, पांचवा क्या है हमारा, ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है, अब नाउ ऑप्टिकल सेंटर, जैसे हमने पोल पढ़ा था, ठीक है, द वे वी हैव स्टडीड पोल इन योर मिरर, द सिमिलरली वी आर हैविंग द सेंटर ऑफ द लेंस, जैसे ये आपका लेंस है, इस लेंस का जो ज्योमेट्रिकल सेंटर है, ठीक है, द ज्योमेट्रिकल सेंटर ऑफ दिस लेंस इज नोन एज द ऑप्टिकल सेंटर ऑफ द लेंस, उसको क्या बोलते हैं, ऑप्टिकल सेंटर, तो वी कैन राइट हेयर डेफिनेशन, द ज्योमेट्रिकल सेंटर ऑफ लेंस इज नोन एज ऑप्टिकल सेंटर डिनोटेड बाय ओ से हम डिनोट करते हैं इसे, ठीक है, ओ से हम इसको डिनोट करते हैं, ये आपका ऑप्टिकल सेंटर हो गया, ओके। सो हियर वी हैव डिस्कस दिस अपर्चर, सेंटर ऑफ कर्वेचर इज डिनोटेड बाय योर सी, इट इज डिनोटेड बाय सी, यू कैन राइट इट हियर लाइक दिस, कैपिटल सी, रेडियस ऑफ कर्वेचर इट इज डिनोटेड बाय कैपिटल आर, ओके, प्रिंसिपल एक्सिस नोट नीड टू राइट, एंड द ऑप्टिकल सेंटर इज डिनोटेड बाय ओ, ठीक है, ये आपके क्या हो गए, पांच टर्म्स हो गए रिलेटेड टू लेंसेज। नाउ वी आर गोइंग टू प्रोसीड टूवर्ड्स अदर टर्म्स रिलेटेड टू दिस लेंसेज, सो नेक्स्ट इज योर, आफ्टर दिस प्रिंसिपल फोकस वी आर गोइंग टू राइट नेक्स्ट, दैट फिफ्थ वी हैव रिटन,
Sixth, we are going to write the principal focus. Okay. Principal focus. So what is the principal focus? So principal focus is a point on a principal axis. ठीक है, एक क्या है हमारा point है principal axis पे. अगर if a ray of light is going parallel to principal axis, if a ray of light, I am drawing the diagram to show it, to make it easier. First of all, to make you understand before writing, this is your principal axis. Okay, this is your optical center. Okay, and this is your C1 and this is your C2. Okay, so if a ray of light is going parallel to principal axis, principal axis ke parallel gayi, then after refraction it is going to pass through a point on a principal axis. That point is known as principal focus. Use hum kya bolte hain, principal focus bolte hain. Theek hai, so from here you can say that this is your F2. Okay, so from here we can conclude that if what is your principal focus, if a ray of light is going parallel to principal axis, agar ek ray of light aapki parallel ja rahi hai principal axis ke, to after reflection it is going to pass through a point on the principal axis, is going to pass through a point on a principal axis, that point is known as principal focus. Use hum kya bolte hain, principal focus bolte hain. Theek hai, ye ho gaya aapka principal focus. So what the definition we are going to write, we are going to write a point on principal axis, a point on a principal axis when a ray of light parallel to principal axis meet principal axis after refraction. ठीक है, refraction के बाद जहाँ पर ये मिलेगी, ठीक है, that point is known as the principal focus. It is denoted by F capital F. से हम denote करते हैं. See, the way we are having two center of curvature, the same way we have the two principal focus. क्योंकि हमारे क्या है, lens is the combination of two spheres, और दो spheres हैं, तो उसकी वजह से हमारे क्या हो रहा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर दो हैं, तो वैसे ही यहाँ पर प्रिंसिपल फोकस भी हमारे कितने होंगे, दो बनेंगे. ठीक है, ये हो गया आपका F1, ये हो गया F2. नाउ वी कैन राइट दिस C1 एंड C2 इन प्लेस ऑफ C1 एंड C2 वी कैन राइट F1, दिस विल बी 2F1 एंड दिस विल बी 2F2. Why I am writing this? Because the distance between center of curvature and focal, these distance are equal. तो ये आपका F, यहाँ से F, यहाँ तक F हो गया और यहाँ से यहाँ तक 2F हो गया. ठीक है, डबल हो गया, तो इसको 2F बोल दिया. दिस इज F1. ठीक है, तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, 2F2 आ जाएगा. ठीक है, सो दिस इज़ योर प्रिंसिपल फोकस. वैसे ही आपका क्या आ जाएगा, फोकल लेंथ, दैट इज़ योर लास्ट इन दिस 7th. फोकल लेंथ. ठीक है, फोकल लेंथ में क्या लिखेंगे, द डिस्टेंस बिटवीन प्रिंसिपल फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर. ठीक है, मतलब ये ऑप्टिकल सेंटर और प्रिंसिपल फोकस, ये जो आपकी डिस्टेंस है, इसको क्या बोलते हैं हम, फोकल लेंथ, यहाँ से लेके यहाँ तक. तो ये क्या हो गया आपका F है, डिनोटेड बाय स्मॉल F.
ऑप्टिकल सेंटर डिस्टेंस बिटवीन प्रिंसिपल फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर ऑफ लेंस डिनोटेड बाय स्मॉल एफ. हम किसे नोट करते हैं, इसको स्मॉल एफ से डिनोट करते हैं. ठीक है, सो दीज वर द 7 टर्म्स रिलेटेड टू योर लेंसेज. ये आपके 7 टर्म्स थे लेंस से रिलेटेड. ठीक है, नाउ आफ्टर दिस वी आर गोइंग टू स्टडी द रूल्स. अब इसके बाद हमारे क्या हैं, 3 रूल्स वी आर हैविंग. हमारे पास 3 रूल्स हैं. वी हैव 3 रूल्स ऑन द बेसिस ऑफ विच वी आर गोइंग टू स्टडी द रे डायग्राम. ये 3 रूल्स हैं. ठीक है, ये रूल्स लिख लेते हैं अब. ठीक है, लेट अस टॉक अबाउट द रूल्स. रूल्स फॉर कॉन्वेक्स लेंसेज. ठीक है, हेडिंग विल बी रूल्स टू फॉर्म इमेज फॉर कॉन्वेक्स लेंस. ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस के लिए है. अब देखो पहला रूल क्या है. फर्स्ट ऑफ ऑल यू मेक द डायग्राम. सपोज दिस इज योर कॉन्वेक्स लेंस. ये आपका कॉन्वेक्स लेंस है. दिस इज द कॉन्वेक्स लेंस एंड सो दिस इज योर F1, दिस इज योर 2F1, दिस इज योर F2, दिस इज योर 2F2. ठीक है, नाउ द फर्स्ट रूल सेज इफ अ रे ऑफ लाइट इज पासिंग पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस इट इज गोइंग टू पास थ्रू फोकस. ये आपका पहला रूल हो गया. दिस इज योर फर्स्ट रूल. ठीक है, सो वी कैन राइट इट लाइक दिस. इफ अ रे ऑफ लाइट इज पासिंग पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, अगर एक रे ऑफ लाइट प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल पास हो रही है, सो आफ्टर रिफ्रैक्शन, ये यहाँ से रिफ्रैक्ट होगी. ठीक है, आफ्टर रिफ्रैक्शन इट इज गोइंग टू पास थ्रू वॉट, प्रिंसिपल फोकस. आइदर इट इज़ कमिंग फ्रॉम दिस साइड, आइदर इट इज़ कमिंग फ्रॉम दिस साइड, बिकॉज लेंस इज अ ट्रांसपेरेंट मीडियम, इट कैन कम फ्रॉम द बोथ द साइड. सो इफ इट इज़ कमिंग फ्रॉम दिस साइड, इट इज़ गोइंग टू पास फ्रॉम सेकेंड फोकस. इफ इट इज़ गोइंग टू कम फ्रॉम दिस साइड, इज गोइंग टू पास फ्रॉम फर्स्ट फोकस. ओके, सो द रूल सेज इफ अ रे ऑफ लाइट पासेस पैरेलल to principal axis, then after reflection it will pass through principal focus. ठीक है, कहाँ से पास होगी, वो प्रिंसिपल फोकस से पास होगी. इफ़ अ रे ऑफ लाइट पासेस पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस देन आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू प्रिंसिपल फोकस. ये आपका पहला रूल हो गया. ठीक है, ये हो गया आपका फर्स्ट रूल. देन सेकंड रूल, नोट इट डाउन. व्हाट इज इट, इफ़ अ रे ऑफ लाइट इज पासिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस देन आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू प्रिंसिपल फोकस. ठीक है, ये फर्स्ट रूल हो गया. अब मैं इसको मिटा देता हूँ. वी विल नॉट डिस्टर्ब द डायग्राम. नाउ लेट अस, यू विल मेक अनदर डायग्राम फॉर एवरी रूल. यू हैव टू मेक द अनदर डायग्राम. आई एम ड्रॉइंग इन द सेम डायग्राम. ओके, सो नाउ द नेक्स्ट इज योर, इफ अ रे ऑफ लाइट इज कमिंग ऑब्लिकली एंड पासिंग डायरेक्टली थ्रू ऑप्टिकल सेंटर, सो इट इज गोइंग टू पास स्ट्रेट, इट इज नॉट गोइंग टू डाइवर्ट. वो डाइवर्ट नहीं, ओ सॉरी, इट इज नॉट गोइंग टू रिफ्रैक्ट. वो रिफ्रैक्ट नहीं होगी, इट इज गोइंग टू पास स्ट्रेट. ठीक है, so we'll write here the rule, if a ray of light passes directly through optical center, it after reflection it passes straight. If a ray of light passes through optical center, then after it moves straight.
without changing its path. वो अपना path को change नहीं करेगी and it will move straight away. वो कैसे जाएगी? Straight path में चले जाएगी. If a ray of light passes through optical center, then it moves straight without changing its path. वो सीधे चलती रहती है, अपने path को change नहीं करती है. ठीक है, this is our second rule. Now third rule, you can note it down. So these rules are very easy. यह बहुत easy है remember करना. ठीक है, आपको अगर rules याद हैं तो you can draw the ray diagrams very easily. Now next rule is, what is the next rule? Let us make the next rule. Now what is the next rule? If a ray of light is passing through what? Focus. अगर वो focus से pass हो रही है like this. If a ray of light is passing directly through focus, so it will be parallel to principal axis. ठीक है, ये हो गया आपका third rule, just opposite of the first rule. ठीक है, दो it is if a ray of light passes directly through principal focus, then after refraction it becomes parallel to principal focus. हमारी क्या हो जाएगी? पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, नॉट फोकस. ठीक है, क्या आएगा यहाँ पर? एक्सिस आएगा. इट बिकम पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, इफ़ अ रे ऑफ लाइट पासेस डायरेक्टली थ्रू प्रिंसिपल फोकस, देन आफ्टर रिफ्लेक्शन इट बिकम पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, ये आपका क्या है? थर्ड रूल है. सो वी स्टडीड द थ्री रूल्स. हमने तीन रूल पढ़े ऑन द बेसिस ऑफ विच वी आर गोइंग टू ट्रेस द इमेज डायग्राम फॉर द लेंसेज. हम कॉन्वेक्स लेंस के लिए आगे रे डायग्राम कैसे ट्रेस करेंगे इन तीनों रूल्स की हेल्प्स की वजह से. सो मेक द नोट्स, राइट इट डाउन प्रॉपरली. इफ़ यू आर हैविंग एनी प्रॉब्लम देन यू कैन कॉमेंट देयर. ओके, फॉर टुडे इट इज़ इनफ. थैंक यू.